अस्सलाम वालेकुम। एक और हमारे पास मज़े की चीज़ है ये जो है ये मोबाइल का है, मोबाइल कूलिंग पैड इसको बोलते हैं। आप गेमिंग वगैरह के लिए यूज़ कर सकते हैं मोबाइल पे अगर गेमिंग वगैरह करनी है, मोबाइल हीट अप होता है तो इसको आप ले सकते हैं। डुअल फैन के साथ है, इसके अंदर आरजीबी लाइट्स भी है और ये आपका आफ्टर 1 सेकंड ये आपको कूलिंग देना शुरू कर देता है। इसकी मैं आपको लाइट्स वगैरह और इसके अंदर जो एक्सेसरीज़ वगैरह वो मैं आपको बताता हूँ। इसको खोलेंगे तो आपके साथ ये एक माउंटिंग किट आती है जिसे आप कार वगैरह या किसी और के साथ होल्ड कर सकते हैं। इसके साथ एक आपको टाइप सी केबल यूएसबी टू टाइप सी केबल मिलेगी जिसे आप लगा के इसको ऑन करना होगा और आपने यूज़ करना होगा। इसकी मैं आपको लाइट्स वगैरह उसकी आपको दिखाता हूँ, कंडीशन वगैरह दिखाता हूँ। ये देखें लाइक ब्रांड न्यू है और ये आपको इसकी जो प्राइस है 55,000 इसकी प्राइस मिलेगी। ये आप चेक कर सकते हैं। और ये आफ्टर 1 सेकंड आपको यहाँ से इधर हाथ लगाएँगे तो आपको ऐसे फ़ील होगा कि ये कूलिंग करना शुरू हो गई। ये आप देख सकते हैं वीडियो में भी।